रमजान ऑफर आ चुकी है। एक बंदे को इनवाइट करो, 140 रुपए आपको मिलेंगे स्नैक ऐप की तरफ से। 36 लोगों को इनवाइट किया, 5000 रुपए तक कमा चुका हूं और 1530 रुपए निकलवा भी चुका हूं। अगर आप भी डेली का 2 से 3000 रुपए तक स्नैक से कमाना चाहते हैं, वीडियो को लाइक करके और फॉलो करके, तो आपने क्या करना है, आपने गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आने के बाद यहाँ पर आपने एक वेबसाइट सर्च कर लेनी है, trickindustry.com, TRIC trickindustry.com। जैसे सर्च करेंगे फर्स्ट पर आपको जुबैर टेक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने इस साइट को ओपन कर लेना है। इस साइट में आपको मुकम्मल बताया जाएगा और ऐसी ऐसी एप्लीकेशन बताई जाएगी जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। और व्हाट्सएप पर खुद को अनब्लॉक कैसे करना है और कैसे आप स्नैक से पैसे कमा सकते हैं, इस वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो को लाइक और स्नैक एडिक्ट फॉलो जरूर करिएगा।